मेरे को मोदी साहब ने सिंगापुर भेजा। एक बार मोदी साहब ने मेरे को दिया सरदार पटेल संशोधन अवार्ड, 51,000 का चेक दिया, वो भी हमको प्रोत्साहन मिला। हम लंदन पहली बार भेजा केसराम किंग्सबेरी फ्रूट वेजिटेबल शॉप में। हमारे फ्रूट अभी जो मैंगो जाते हैं मस्कत में 283 उसकी टेस्ट होती है केमिकल की। स्टार्टिंग 100 पौधे से आज तो हमारे 30-35 हज़ार पौधे हैं। ये ड्रिप इरिगेशन बिना होती ही नहीं है खेती आजकल। आज हमारा पूरा जैन इरिगेशन में ड्रिप है। क्यों कि ये अच्छे है, बहुत बढ़िया है। आज हमारे कच्छ में 12,000 हेक्टर में मैंगो है। किसान को व्यापारी बनना होता है और टेक्निकल का उपयोग करना होता है।